मैं डॉक्टर वी.के. चक्रवर्ती। आजकल क्या होता है, घर घर में वायरल फीवर चल रहा है। वायरल फीवर में क्या होता है, अक्सर भयंकर सर में दर्द होता है, बुखार के साथ साथ सर में दर्द होता है। तो अगर ऐसे परेशानी में आप क्या करें, 1 गिलास दूध में 4 या 5 गोल मिर्च यानी काली मिर्च जिसे कहते हैं, काली मिर्च को उसे उबाले, साथ में उसमें चौथाई चम्मच हल्दी चूर्ण यानी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर मिलाए और मरीज को गुनगुना पिला ले। इससे क्या होगा, 1-2 बार के पिलाने से ही सर दर्द छूम अंतर हो जाएगा। ये गारंटी का नुस्खा है, इसे बुखार में भी आपको फायदा होगा, कोई भी दुष्परिणाम नहीं है। आप लोगों को अगर वीडियो से लाभ हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फिर मिलेंगे अगले किसी नए वीडियो के साथ, नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।